क्वेश्चन आता होगा कि हम छींकते क्यों हैं। आप किसी को छींकते हुए देखते होगे तो आपके दिमाग में क्वेश्चन तो अराइज होता ही होगा। सो हम आज इस वीडियो में आपको बताएंगे और आप भी जानेंगे। तो देखिए, हमारे एनवायरनमेंट पहले से ही बहुत सारे डस्ट पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, डस्ट पार्टिकल्स को आप कब देख सकते हैं, जब आप एक बंद कमरे में बनते हों और उसमें कोई भी एक बीम ऑफ लाइट आती हो तो आप देख सकते हैं बहुत सारे डस्ट पार्टिकल्स आपको सनलाइट में दिखाई दे रहे होंगे। जब भी हम सांस लेते हैं तो यही सारे डस्ट पार्टिकल्स हमारे नाक के द्वारा या माउथ के द्वारा शरीर के अंदर पहुंच जाते हैं, जो हमारे लंग और नोज के जो सरफेस होते हैं उसमें चिपक जाती हैं, जो हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए बहुत ही हार्मफुल होता है। और आप जानते होंगे हमारे शरीर में बहुत सारे बैक्टीरियाज पहले से ही प्रेजेंट होते हैं। ये सारे बैक्टीरियाज हमारे शरीर में बहुत सारे होते हैं, कुछ हार्मफुल होते हैं और कुछ यूजफुल होते हैं। तो हार्मफुल बैक्टीरियाज को हमारे शरीर से निकालने के लिए किसी प्रोसेस के द्वारा यूज किया जाता है और इन्हीं डस्ट पार्टिकल्स को भी निकालने के लिए प्रोसेस को यूज किया जाता है। तो इन डस्ट पार्टिकल्स और बैक्टीरियाज को निकालने के लिए हम स्नीजिंग करते हैं। इसी प्रोसेस को हम स्नीजिंग कहते हैं। छींकना इसी कारण से होता है। जैसा कि आप जानते हैं, हमारे शरीर में और हमारे माउथ में पहले से ही बहुत सारे बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं, जो कि हमारे सलाइवा में प्रेजेंट होते हैं। सलाइवा एक लिक्विड फ्लूइड है जो कि हमारे फूड को डाइजेस्ट करने में सहायता करती है। अक्सर आपने ध्यान दिया होगा, जब भी आप छींकते हैं तो हमारे माउथ से कई सारे वाटर के ड्रॉपलेट्स निकलते हैं। वो वाटर के ड्रॉपलेट्स और कुछ नहीं, वो सलाइवा के ड्रॉपलेट्स ही होते हैं, जिसमें मिलियंस ऑफ बैक्टीरिया पहले से प्रेजेंट होते हैं और हमारे माउथ से निकल जाते हैं। देखिए, आप इस पिक्चर में बैक्टीरिया सारे बोल रहे हैं और उछल रहे हैं कि हमला बोलो, हमला बोलो मीन इनको बीमार करो, हमारे शरीर को बीमार करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन गॉड ने हमें पहले से एक सिस्टम दिया है, हम स्नीजिंग से इन सभी को बाहर निकाल देंगे। सो अब हम जानते हैं क्या छींकना हमें सही है, इज स्नीजिंग गुड। हाँ, तो साइंटिफिक रीजन और कई सारे रीजन के वजह से यह स्नीजिंग बहुत ही हमारे शरीर के लिए लाभदायक है। जैसा कि आप पहले ही जान चुके हैं कि स्नीजिंग से हमारे शरीर से बैक्टीरिया निकलते हैं, हार्मफुल बैक्टीरिया जो वायरसेस निकलती हैं, जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत ही हेल्दी है। सो आपको मैं कुछ फैक्ट बता रहा हूँ। जैसे कि अगर जब भी आप छींकते हैं तो हमारे माउथ से 1 लाख जम्स एक बार में एयर में निकलती हैं, वो भी 100 माइल्स पर आवर की स्पीड से, जो कि बहुत ज़्यादा बड़ी स्पीड है। यस, तो छींकना बहुत ही सही है। अगर आप मेरे इस एजुकेशनल वीडियो को पसंद आया आपको, तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स देखने के लिए और एजुकेशनल वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं। और दिल से थैंक यू। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं, और कमेंट करके बताइए कि आपको अगले टॉपिक में कौन से टॉपिक पे वीडियोस चाहिए। सो थैंक